अब कोर्ट कचहरी की जरूरत नहीं रही। मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? सारी कानून व्यवस्था शट डाउन हो जानी चाहिए। आजकल का ट्रेंड है कि नो अरेस्ट नो टॉक, फैसला ऑन द स्पॉट। 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप। आजकल बातचीत में समय ना जाया करके फैसला तुरंत किया जा रहा है और ऐसा होना भी चाहिए। इसी से सारे गुंडा राज पर लगाम लगेगी। पूरा घर तोड़ दूंगा नहीं तो। अब पुलिस को जीप ना देकर बुलडोजर दे देना चाहिए। जिसने भी गलत किया हो सोच विचार किए बगैर उस पर चढ़ा दीजिए। मिंटो मिंट पटना तू हस बल्लीए, कीड़ा करदा तंग मैनू दस बल्लीए।